ये वीडियो 125 बाइक यूज़ करने वालों के लिए है। सबसे पहले मैं आपको सलेंसर की आवाज़ चेक करवाना चाहूँगा। तो दोस्तों, इससे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जहां पर सलेंसर के अंदर कंचे जा चुके थे। तो काफ़ी सारे दोस्तों का ये कमेंट्स था कि हमने सलेंसर नहीं खुलवाना, कोई ऐसा ही तरीका बताएं। तो इस वीडियो में दोस्तों हम इसका ऐसा ही तरीका बताएंगे, इस बगैर हमने सलेंसर खोले इसके अंदर जो भी चीज़ है वो हम बाहर निकालने की कोशिश करेंगे। तो देखिए, सबसे पहले हमने बाइक को स्टार्ट कर लेना। स्टार्ट करने के बाद उसके एक्सीलेटर को थोड़ी एक्सीलेटर को बढ़ाते रहना है। ये देखें दोस्तों, ये इसके अंदर से ये बजरी निकली है। दोस्तों, हमने आपको इस वीडियो में बगैर सलेंसर खोले इसका तरीकाकार बताया। ये देखें, ये 3 अदर बजरी के टुकड़े सलेंसर के अंदर से हमने निकाले हैं। दोस्तों, मेरी वीडियो में यही कोशिश होती है कि आपको आसान से आसान तरीका बाइक के फॉल्ट को हल करके दिखाना होता है। दोस्तों, दोबारा मैं ये देखें स्लो रेस में आपको चेक करवाना चाहूँगा। अगर आप ऐसी वीडियो में इंटरेस्टेड हैं तो आप हमारे चैनल को विजिट करें, वीडियो को लाइक